ये रहा खांडला, इस पे बैठ के फिर बात करते हैं। हे गाइस, वेलकम बैक टू लाइफ स्टाइल विलेज ब्लॉग में हम आपका स्वागत करते हैं गाइस। और आज हम आपको दिखाने वाले हैं अपने जो चने की फसल बोई थी हमने खेत में, वो फसल हम आपको अपने इस ब्लॉग के माध्यम से दिखाएंगे गाइस। तो अब चलो ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और चलते हैं चने की फसल देखने के लिए। तो चलो दोस्तों चलते हैं और चने की फसल देख के आते हैं कि कितनी बड़ी हो गई है। अभी पता लग जाएगा कि हमने जब बोई थी और पानी पिलाया था उस समय कुछ भी नहीं था गाइस। और अभी हम आपको चल के दिखाते हैं जो कि बड़ी हो गई है गाइस थोड़ी। तो देख सकते हैं आप अभी हमारे ब्लॉग के माध्यम से। तो देख सकते हैं गाइस अभी इतनी बड़ी हो गई है। अभी यहाँ पे हम बैठे हुए हैं और आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से देख सकते हैं गाइस। हम अभी आपको सारी तरफ कैमरा घुमा के दिखाते हैं इस तरह से गाइस। ये हमारे चने की फसल जो कि हमने पानी पिलाया था। और ये वाड़े घर के पास जो फसल है गाइस ये वो वाली है। कूड़े तो हमारे गेहूँ हैं जो कि हमने कल आपको ब्लॉग में दिखाया था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं गाइस। देख सकते हैं अभी हम चने वाले खेत में आ चुके हैं और ये देखो गाइस सारी तरफ चने ही चने आपको दिखाई दे रहे होंगे हमारे ब्लॉग के माध्यम से। तो गाइस अभी हम आपको जूम करके भी दिखाते हैं बिल्कुल करीब से। तो देख सकते हैं गाइस चना इस तरह से दिखाई दे रहा है भाई अभी हमारे खेत में। तो आपको ये चने वाला सीन कैसा लगा गाइस हमको कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी हम आपको धनिया की फसल जो हमने की थी गाइस उसको भी पानी पिलाया था, तो वो अभी उगा है या नहीं उगा उसको देखने के लिए चलते हैं। चलो दोस्तों चलते हैं और धनिया की फसल जो हमने यहाँ पे की थी गाइस वो देखते हैं जाके। तो अभी हम जा रहे हैं धनिया की फसल देखने के लिए इस तरीके से गाइस। बिल्कुल सीरियस होकर बात कर रहे गाइस, हमें हंसी ऐसे ही आती रहती और जाती रहती। तो गाइस अभी हम आपको धनिया की फसल दिखाएंगे। गाइस देख सकते हैं धना इस प्रकार से उग रहा है। ये देखो गाइस छोटा सा पौधा है, अभी बहुत ही छोटा है गाइस, बिल्कुल ज़मीन में से निकल रहा है अभी। और इधर देख सकते हैं आप ये देखो गाइस छोटे छोटे पौधे बिल्कुल अभी उगते हुए गाइस। उगता हुआ हमने आपके लिए ब्लॉग बनाया गाइस। और एक ब्लॉग और थोड़ा बड़ा हो जाएगा या फिर 2 ब्लॉग करेंगे गाइस, क्योंकि उसमें बीज आएगा और हम काटेंगे वो ब्लॉग भी तो आएगा ना। तो इसलिए हम आपके लिए 2 ब्लॉग और बनाएंगे इस धने वाली फसल में और चने वाली फसल में। तो देख सकते हैं गाइस इस तरह से। तो गाइस हम अभी हमारी छत पे चढ़ने वाले हैं जो कि यहाँ पे लियानी रखी हुई है। अभी हम आपको ब्लॉग के माध्यम से दिखाएंगे गाइस। तो चलो हम चढ़ते हैं लियानी के ऊपर। अरे गाइस अभी तो मैं गिर जाता। देख सकते हैं हमें इस तरीके से चढ़ रहा हूँ गाइस, आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से देख सकते हैं। फाइनली गाइस हम ऊपर चढ़ चुके हैं यहाँ से, इस लियानी से हम अभी ऊपर आए हैं इस पेड़ के ऊपर से गाइस। और यहाँ पे अभी हम चढ़े और अभी हम छत पे आ चुके हैं गाइस। देख सकते हैं आप छत का पूरा व्यू, छोटी सी छत है गाइस, आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से देख सकते हैं। हेलो गाइस, आवाज़ आ रही है? नहीं आ रही है? 1 मिनट में आपके पास आ जाता हूँ। तो गाइस अभी मैं छत पे आ चुका हूँ, देख सकते हैं आप, मैं बिल्कुल आपके सामने हूँ आपकी स्क्रीन पे। तो गाइस अभी मैं छत पे आ चुका हूँ। आपको यहाँ का जो व्यू है छत पे से पूरा गांव दिखता है गाइस। वो गांव किस तरह से दिखता है, कैसा व्यू होगा, वो हम अभी हमारे ब्लॉग के माध्यम से आपको दिखाएंगे गाइस। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं गाइस। अभी शाम के 4:30 बज रहे गाइस, समय हो रहा है अभी 4:30। और यहाँ से देख सकते हैं गाइस इस तरीके से जो व्यू हो है गाइस वो इस तरीके से दिखेगा। और आप सूर्य देव को भी देख सकते हैं। इस खेरिया का पेड़ है गाइस, इसमें जो थोड़ा सा दिखाई दे रहा है आपको। और इस तरीके से देख सकते हैं इस तरह सबकी फसलें हैं गाइस, सरसों है, चने हैं और गेहूं की फसल भी है। आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से इस प्रकार से देख सकते हैं गाइस। आपको इसमें से कौन सा सीन बढ़िया लगा गाइस हमको कमेंट करके बताना। और इस तरफ अंकल की मक्की खाली कर रखी है जो कि ये पोंकड़े हैं ये सारे भाग दिए हैं। और इधर हमारे भी खाली कर रखी गाइस, हम मंगरे में जो खेत है वहाँ से लाए थे गाइस, वो देख सकते हैं आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से। तो हमारे इस पेड़ के उस साइड है गाइस, थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है, ये देख सकते हैं गाइस। हमारा वहाँ पे खाली कर रखा है, वो दिख रहा है गाइस, वहाँ पे हमारा खाली कर रखा है। तो गाइस इधर है खानन का माल है गाइस, पूरा माल दिखाई दे रहा है। और सामने बड़ी लाख आपको दिखाई दे रही होगी गाइस, जो कि वहाँ पे एक छोटा सा पंखा दिखाई दे रहा है गाइस, वो है बड़ी लाख। और इधर कासरान खेड़ा और छितामंगरी आ गए और इस साइड है छोटी लाख। तो देख सकते हैं आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से। और यहाँ पे अभी फसल बोई जा रही है और पानी दिया जा रहा है फसल को, देख सकते हैं आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से। और ये इधर हमारे अंकल का घर है
और सामने वो जो ट्रैक्टर दिखाई दे रहा होगा आपको अभी हमारे ब्लॉग के माध्यम से, और वो गाइस हमारा घर है और ये हमारा नए वाला घर है। तो देख सकते हैं आप हमारे लाइफ स्टाइल विलेज ब्लॉग में। ये जो लोकेशन दिखाई दे रही है, अभी इस लोकेशन का मज़ा आपको हमारे साथ भी देखने को मिलेगा। तो अभी हम आपको सेल्फी कैमरे से भी इस व्यू का मज़ा देंगे गाइस। देख सकते हैं आप हमारे ब्लॉग में। ये देखो गाइस, हम भी आ गए आपके साथ देखने के लिए इस व्यू को। तो देख सकते हैं आप, हम अभी आपको सारी तरफ घूम के दिखाएंगे गाइस कि किस तरह का व्यू अभी यहाँ पे लग रहा है गाइस। और इधर खानन का माड़ है गाइस, देख सकते हैं आप, ये खानन का पूरा माड़ है गाइस। सीतामंगरी, छोटी लाख, आसानखेड़ा, बड़ी लाख, जो भी सारा आ गया इसमें। और अभी हम अपना घर भी आपको हमारे ब्लॉग के माध्यम से दिखाएंगे गाइस। तो चलो देखते हैं हमारा घर यहाँ से किस प्रकार दिखाई दे रहा है। तो गाइस देख सकते हैं वो रहा हमारा घर, आपको थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा होगा। ये पेड़ थोड़ा अड़ा आ रहा है गाइस, देख सकते हैं आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से। आपको हमारा आज का ब्लॉग कैसा लगा गाइस? तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा आज का ब्लॉग कमेंट करके बताना। अगर अच्छा है तो, और नहीं है तो मेरे को इसमें क्या क्या कमी है वो मेरे को बताएं, ताकि मैं उसको सुधारने की कोशिश करूँगा। इसी के साथ मैं अपना ब्लॉग यहीं पे समाप्त करता हूँ दोस्तों, और हम मिलते हैं एक और नए ब्लॉग में, जो कि हम आपके हिसाब से बनाएंगे। आप हमको बताएं, उसके हिसाब से हम ब्लॉग बनाएंगे।